नमस्कार। आप सभी का पापा के पकवान में स्वागत है। लॉकडाउन पीरियड चल रहा है, सभी घर पर हैं और सबने अपने आप को इनोवेटिव, एक्टिव और फिट रखने के लिए कुछ न कुछ नया करने का सोचा है। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मैं फार्मास्यूटिकल कंपनी में काम करता हूँ और मुझे अल्टरनेट डेज में काम करने को मिल रहा है, दवाइयाँ बनाने को मिल रहा है। फ्री टाइम में मैंने डिसाइड किया है कि मैं अपने परिवार के साथ डिफरेंट रेसिपीज़ को ट्राई करूँगा। इसमें आप मुझे सहयोग कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं और आपकी आइडिया भी मुझसे शेयर कर सकते हैं। आज हम बनाने वाले हैं कफ कोल्ड को कंट्रोल करने वाला एक काढ़ा, जो घर में ही उपस्थित बहुत से हर्ब्स और मसालों को से बड़े आसानी से बनाया जा सकता है। इससे हमारी वॉइस क्वालिटी भी इम्प्रूव होती है और कोल्ड कफ को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। आइए अब इसके इंग्रेडिएंट्स को नोट कर लीजिए। हमने इसमें लिया है हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून अजवाइन, लगभग 1 इंच लंबा दालचीनी या सिनामन का टुकड़ा, 2 हरी इलायची, 4 लौंग, 7-8 काली मिर्च और लगभग 1 इंच अदरक को कूट लिया है। एक तपेली में लगभग 1 लीटर पानी को हमें उबलने रख देना है। इन सभी हर्ब और मसालों को हम थोड़ा सा बारीक कूट लेंगे। अब हमारा पानी उबल गया है। हम इसमें सारे पिसे हुए कुटे हुए मसाले डाल देंगे और पिसा हुआ अदरक भी ऐड कर देंगे और इसको एक ढक्कन से ढक देंगे। ये देखिए, इसमें से बहुत अच्छी सी एरोमेटिक वेपर्स आने लग गई हैं। कोल्ड कफ को कम करने के लिए जनरली भाप लेना सजेस्ट किया जाता है। हम इस वाली भाप को भी ले सकते हैं। मैं इसे ले रहा हूँ, देखिए। देखिए, मैंने ये 4 से 5 मिनट तक एरोमेटिक स्टीम को लिया है। इससे मेरे गले का कफ और जो भी खिचखिच थी बहुत कम हो गई है और मैं बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ। अब ये हमारा काढ़ा लगभग 10 से 15 मिनट उबलने के बाद एकदम तैयार हो गया है। अब हम इसमें हाफ टी स्पून हल्दी ऐड करेंगे। हल्दी डाले भी अब हमारा 2-1 मिनट हो गया है। अब हम इसमें लास्ट में कुछ पत्ती तुलसी जी की ऐड करेंगे तोड़कर। इस काढ़े को हमें लगभग आधा गिलास, या तो हम इसको हनी से ले सकते हैं, इसमें हम आधा चम्मच हनी ऐड करके ले सकते हैं। थोड़ा सा गर्म काढ़ा हमको हल्का हल्का सिप करके लेना है। इससे हमारा गला क्लियर होगा और वॉइस क्वालिटी भी बहुत इम्प्रूव होती है। हम इसको थर्मस में भरकर ऑफिस भी ले जा सकते हैं। तो आज हमने कोल्ड कफ कंट्रोल करने और इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने के लिए एक घरेलू काढ़ा बनाया है। आप इसको अपने घर पर ट्राई कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनकी भी इम्यूनिटी बढ़े। थैंक यू।